बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खांसी काली हो या आम खांसी हो, इंतहाई परेशान कौन होती है। और आज हम इस सिलसिले में जो है वो आपको कुछ दवाएं जो है वो बता रहे हैं, जिसमें एक दवा है एपिकाक। एपिकाक की खांसी जो है, इसके साथ जो है वो मतली होती है, नौजिया फील होता है आदमी को। तो ये आप उस सूरत में इस्तेमाल कर सकते हैं 30 पोटेंसी में। इसके दो दो कतरे 2-2 घंटे के बाद भी इस्तेमाल कर सकते हैं और दिन में 3 दफ़ा भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद जो दवा मैं आपको बता रहा हूँ वो है क्यूपरामेट 30। क्यूपरामेट 30 ये दवा जो है वो काली खांसी में इस्तेमाल होती है। और इसमें ऐसी कैफियत होती है कि बंदा जो है वो सांस नहीं ले सकता, और बाज़ दफ़ा घुटन की वजह से जो है वो हवास पाख्ता हो जाता है। ये काली खांसी में इस्तेमाल होती है और इसमें कैफियत ये होती है कि खांस खांस के सांस लेना मुश्किल हो जाता है, और बाज़ दफ़ा जो है आदमी हवास पाख्ता हो जाता है। तो क्यूपरामेट 30 आप इसको 2-2 घंटे के बाद जो है वो पेशेंट को दें या ख़ुद इस्तेमाल करें, तो आपकी काली खांसी जो है वो बहुत अच्छे तरीके से ठीक हो जाएगी। इसके बाद जो दवा मैं आपको बता रहा हूँ उसका नाम है डलका मारा। डलका मारा ऐसी खांसी जो आधी रात को बढ़ती है। तो ये अगर आप 200 में एक खुराक ले लें, यानी कि खुराक 2 कतरे भी हो सकती है, 3 कतरे भी हो सकती है, तो ये एक हफ़्ते के लिए काफ़ी होगी। तो ये काली खांसी में जो है वो बहुत मुफीद है। आर्निका 30 जो है वो काली खांसी में दौरा शुरू होते ही जो है ना बच्चा उसमें चिल्लाने लगता है। तो ये उस सूरत में आप इस्तेमाल कर सकते हैं या करवा सकते हैं। तो खुराक इसकी यही रहेगी कि हर 2 घंटे के बाद जो है वो इस्तेमाल करनी होगी। लेकिन इसके साथ मैं ये बता दूं कि जैसे ही आपको लगे कि खांसी बेहतर हो रही है तो दवा में जो है वक्फ़ा बढ़ा देना चाहिए। इसके बाद जो है वो एक दवा है वेरेट्रम 30 में, जिसमें जो है वो काली खांसी का दौरा जो है होता है और ठंडे पसीने और मतली पर ख़त्म होता है। यानी कि खांसी जो शुरू होती है उसका दौरा जब शुरू होता है तो उसके बाद जो है वो ठंडे पसीने आते हैं और मतली होती है, तो फिर जाके उसका दौरा जो है वो ख़त्म होता है। फिर इसके बाद जो दवा मैं आपको बता रहा हूँ वो है कोकस कैक्टाई। ये काली खांसी जिसमें सुबह के वक्त इजाफा होता है, इसके साथ सफ़ेद और तकलीफ दह बलगम जो है वो निकलती है। तो कोकस कैक्टाई जो है वो इस सिलसिले में बहुत मुफीद है। इसका तरीका वही है कि सुबह दोपहर शाम जो है 2-2 कतरे दिन में 3 दफ़ा जो है इसके इस्तेमाल करने चाहिए। अच्छा, एक दवा है सैनिका। सैनिका की खांसी अमूमन जो है वो शाम को शुरू होती है और शाम को उसमें इजाफा होता है। तो जिन लोगों को ये तकलीफ हो शाम में इस्तेमाल करें। शाम को मतलब इसको दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करें और इंशाल्लाह उनकी खांसी जो है वो बेहतर हो जाएगी। खांसियाँ ऐसी होती हैं कि वो रात को ही होती हैं। उनमें जो है वो कोनियम हायोसैमस नाम की दवा, कोनियम और हायोसैमस की दवा, और मीफाइटिस नाम की दवा जो है ये 3x में अगर आप ले लें तो उसमें जो है उसको बहुत ही जल्दी अफाका होगा और बच्चे जो है वो सुकून से सोएंगे। बच्चा हो या बड़ा हो उसके लिए यही अलामात मौजूद हैं। लेकिन हायोसैमस और कोनियम जो है वो 30 पोटेंसी में आप लेंगे 2-2 कतरे दिन में 3 दफ़ा, तो इससे भी खांसी जो है वो फौरी तौर पर बेहतर होती है। एक दवा जो है वो है फास्फोरस। फास्फोरस 30 किसी भी किस्म की ऐसी खांसी जो शाम को होती है और आधी रात को और सुबह से पहले जो है वो बढ़ जाती है, उसके लिए फास्फोरस 30 आप 2-2 कतरे दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करेंगे तो उससे जो है वो आपकी खांसी कम हो जाएगी। काली कार्ब 30 की नाम की एक दवा है। कोई भी खांसी जो सुबह 2 बजे और 3 बजे के दौरान बढ़े, यानी कि सुबह 2 बजे, यानी कि
आधी रात ही समझ लें उसको, तकरीबन सुबह 2 बजे से 3 बजे के दौरान जब बढ़ेगी, तो उसके लिए जो है वो काली कार्ब आप इस्तेमाल करेंगे। अच्छा, काली कार्ब जो है इसमें अगर अस्थमा की भी कंडीशन होगी तो उस खांसी को भी आराम देगी। पल्साटीला दोनों किस्म की खांसी के लिए मुफीद है। लेटने से भी खांसी बढ़ती है और खाना खाने के बाद और शाम को भी बढ़ जाती है। तो पल्साटीला की जो डोज़ है वो आपने 200 में लेनी है एक ही दफ़ा दिन में। तो ये भी खांसी के लिए बहुत मुफीद है, लेकिन इसका मरीज़ बड़ा हसास होता है और बात बात पर रोने लगता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, और मुझे अपनी दुआओं में हमेशा याद रखिए।